तो भाई मोस्ट ऑफ द टाइम हर एक कंटेंट क्रिएटर के साथ एक ही प्रॉब्लम होती है कि वो अपने वीडियोस में साउंड इफेक्ट तो लगाना चाहते हैं लेकिन उन्हें साउंड इफेक्ट का नाम नहीं पता। सही बात है। लेकिन भाई इस प्रॉब्लम के लिए तुम्हें बिल्कुल टेंशन लेने की जरूरत नहीं है क्योंकि तुमने टेक स्टोव को फॉलो करके रखा है। तो भाई मेनली 10 तरह के साउंड इफेक्ट होते हैं जो कि मैं तुम्हें बताने जा रहा हूँ। हुस, कैमरा शटर, एंटर बटन, कैश रजिस्टर, कीबोर्ड टाइपिंग, ग्लिच, माउस क्लिक, बेल्डिंग, राइजर और हिट्स। और इन साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कैसे करना है डिस्क्रिप्शन को चेक कर लो। और इसी तरह के मस्त टेक वीडियोस को देखते रहने के लिए वो लाल कलर का बटन को दबा दो भाई। मुझे नहीं पता कैसे दबाओगे लेकिन दब जाना चाहिए।